अस्सलाम वालेकुम गाइस। आजकल कबूतरों का जो सोकड़ापन ज़्यादा होता है उसके लिए दवाई यूज़ करते हैं। इनके खाना तो खाते हैं लेकिन असर नहीं करता इन पर और बीमार से हो जाते हैं। तो इनके पेट में कीड़े होते हैं, तो उसके लिए हम जेंटल यूज़ करते हैं। जेंटल ये किसी भी अच्छे मेडिकल स्टोर में मिल जाती है और इसकी कीमत भी बहुत कम है, आप देख सकते हैं। आपने इतने पानी में, ये मेरे ख्याल से 8 लीटर होगा, 8 लीटर पानी में आपने पूरी बोतल डालनी है और इनको पिला देना है शाम के बाजे के बाद। और सुबह फिर पानी हटा देना है कि ये सारी रात पिए पानी। जो कि इनके पेट में कीड़े वीड़े होंगे सारे निकल जाएंगे। जेंटल।